हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और मैंने लगा रखे यहाँ पे चश्मे क्योंकि बारिश लगी है बहुत तेज़। यहाँ पे है कमला मैम और हम जा रहे हैं श्रीनगर। तो मैम किस लिए जा रहे हैं हम श्रीनगर? मैम हम यहाँ ट्रेनिंग में जा रहे हैं मैम। तो यहाँ बहुत बड़ा जाम लगा है। हाँ। और अभी गाड़ियाँ नहीं चल पा रही है। काफ़ी लंबा जाम है, तो देखते हैं अब क्या होता है। तो हम जा रहे हैं श्रीनगर की ओर। तो यहाँ पे सिरो बगल में लग गया है काफ़ी लंबा जाम। तो हम जा रहे हैं थोड़ा भी जाम देखने। ये रही कमला मैम। हाय। तो हम जा रहे हैं थोड़ा जाम देखने। लगी है बहुत तेज, इसलिए हम जा रहे हैं थोड़ा आराम से। और यहाँ पर देख सकते हो आप, काफ़ी लंबा जाम है। तो दोस्तों हम हैं होटल चाहत में श्रीनगर गढ़वाल में। यहाँ पे हमारी ट्रेनिंग हुई थी AWPL की। तो ये होटल चाहत रेस्टोरेंट श्रीनगर में बहुत अच्छा है और यहाँ पे हमारी ट्रेनिंग हुई थी। ये हमारी भाभी और भैया। भाभी और भैया बनना है तो माहौल छोड़िए। सबसे बड़ा कारण है आपका माहौल। 2GB मेमोरी कार्ड में 8GB का डेटा डालेंगे तो नोट फाउंड आएगा। यस और नो? जिस माहौल में, जिस समाज में हम रहते हैं, जहां पर लोगों की सोच है 50,000 महीना, 20,000 महीना नौकरी करना, क्या वो माहौल आपको एयरपोर्ट में ब्रांड एम्बेसडर बनने की सीख दे सकता है? नहीं दे सकता है। पहले अपनी संगत बदलिए। आप देखिए, जो लोग जिस कैटेगरी के हैं उनकी दोस्ती उसी लोगों में, उन्हीं लोगों में रहती है। अगर कोई व्यक्ति मास्टर साहब बनना चाहता है तो उसकी दोस्ती उन लोगों से रहती है जो मास्टर बनने की पढ़ाई कर रहे होते हैं। यस और नो? मतलब BEd का स्टूडेंट है और LLB के स्टूडेंट से उसकी दोस्ती नहीं होगी, उसकी दोस्ती BEd वाले से होती है। कोई LLB कर रहा है, वकील साहब बनना उसको है, उसकी दोस्ती उन्हीं लोगों से होती है जो LLB पढ़ाई कर रहे हैं। जो जाना चाहते हैं आर्मी में, उनकी दोस्ती आर्मी वालों से होती है। जो लोग नेतागिरी में है उनकी दोस्ती नेताओं से है। हाँ कि ना? जो लोग बनिया वर्ग में है उनकी दोस्ती बनिया वाला कामों से है। जो लोग जिस प्रोफेशन के हैं, जो लोग किसी संगठन से जुड़े हुए हैं। एक व्यक्ति जुड़ा हुआ है बाबा रामपाल से और एक जुड़ा हुआ है बाबा राम रहीम से। तो राम रहीम वाला रामपाल वालों को नहीं जानता है, रामपाल वाले राम रहीम को जानते हैं। वो एक बाबा के चेलों को आपस में जानते हैं। यस और नो? तो आपकी जो जानकारी है वो AWPL में जो लोग काम कर रहे हैं उनके साथ पहुंचे, संगत उनके साथ पहुंचे। वही लोग आपको सिखा पाएंगे, बता पाएंगे, वही लोग आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी दे पाएंगे। तो अपनी माहौल को बदलिए। परिवार को बदलने की बात आती है साथियों, परिवार आपको तब समझेगा जब आप फैमिली बन जाएंगे।
मतलब क्लिक हो गई, कहीं बेड़ी टूट लगी हुई थी। आज बेड़ी टूटने के बाद मां कसम महागुरु जी 100% 50,000 रुपये का पे आउट 100% इस वीक का रहेगा। इसी के साथ साथ 3 लोगों को तो अभी हमने बनाया था, लेकिन अभी महागुरु जी आज मैं अभी बैठ के यहाँ पर प्लानिंग कर रहा था, कम से कम 10 लोगों का थाईलैंड और लगभग 30 से ज्यादा फाइटर्स को गोरा ले जाऊंगा, ले जाऊंगा, ले जाऊंगा। तो जिद पे दिल में कुछ करने का जज्बा ही काफी है, ये चीज हमें दुनिया से अलग बनाती है। आंखें जो बेचैनी लेकर के सोती है, ख्वाबों की ताबीरें किस्मत खुद लिख जाती है। तारे भी ढूंढ के देखे हैं तो जोर लगा पर। तो आप यहाँ का व्यू देख सकते हो कितना सुंदर है। अरे उनको फिर ना मैं खाना खा रहे हो, खा लिए, कहाँ चले गए सब? आई क्यों या फोटो खींच लिए ना, वो सब तो यहाँ का जो रेस्टोरेंट है चाहत श्रीनगर में, बहुत अच्छा है। रहने ठहरने की व्यवस्था बहुत अच्छी है यहाँ पर। और हमारी ट्रेनिंग थी यहाँ पर आज AWPL की। तो ये हमारी भाभी